So when I was little, I used... Hello everyone and welcome back to my channel, you lovelies. This is Gunjan. Hello everyone and welcome back to my channel. This is Gunjan and you're watching Simply Enchantress. So aaj, yes, I've decided to finally open up all the facts about me, that too a 50+1. मतलब जब मैं सोच रही थी कि मैं 50 फैक्ट्स अपने बारे में लिखने वाली हूँ, ऑब्वियसली मैं मेरे स्क्रिप्ट में लिखूंगी, उसके बाद ही मैं कर पाऊंगी. तो मैंने सोचा कि यार इतने फैक्ट्स, सो आई डोंट नो अबाउट माई सेल्फ ऑल्सो, तो मैं कम से कम 20-25 कुछ बता पाऊंगी. बट देन जब मैं लिखना स्टार्ट हुआ किसी भी चीज़ को देखा तो आई रियलाइज लाइक देयर लाइक लॉर्ड एंड लॉर्ड ऑफ फैक्ट्स अबाउट मी, और ऐसे करके निकले 50 फैक्ट्स. सो लेट्स गेट इन विद दिस वीडियो. Also, I'm way too excited to shoot this video, so let's get started finally. Okay, so the first thing which comes up is like I love traveling and exploring new places, whether that is anything related to food or a place. A good view is what I just love in my life. Next up is I love baking. Matlab baking ke field mein main bahut kuch maine try kiya obviously, but agar mujhe usme bhi thoda kuch explore karne ka mauka mila to I'll do that as well. I also love cookies, which I am having right now as well. और अभी I'm a coffee and a chai person as well. मतलब मुझे दोनों पसंद है, कॉफ़ी में तो मुझे वैरायटी पसंद है. लाइक वाइज आई एम करंटली ट्राइंग, दो हफ्ते से मैं ब्लैक कॉफ़ी ट्राई कर रही हूँ और मुझे अच्छी भी लग रही है. आई एम नॉट अ मेकअप पर्सन बट आई स्टिल लव लिपस्टिक. मतलब लिपस्टिक इज समथिंग आई थिंक जस्ट लगा लो एंड यू कैन गो एनी वेयर. मतलब फुल मेकअप यू डोंट नीड दैट. Next up is I'm a cleanliness freak. I love cleanliness around me, और obviously for me as well, मेरे को साफ सुथरा रहना बहुत ज़्यादा पसंद. Next up is I love Turkish romance. मतलब मैंने बहुत सारे सीरीज़ और शोज़ देखे, इतना देख लिया है कि थोड़ी बहुत मुझे आ भी गई है Turkish, तो मेरे को basically वहाँ का romance बहुत ज़्यादा पसंद है. Limited episodes होते हैं, you can like addict भी नहीं होता एक बंदा उससे, so I love that as well. Next is this thing you know about me because मैंने इसके बारे में पूरा एक वीडियो बनाया, that I am an introvert. I am a pizza lover. मतलब I can have it anytime, like not too much but I can have it daily. मतलब मुझे पिज्ज़ा बहुत ज़्यादा पसंद है और वो मैंने एक्सप्लोर किया है. It's one of the weird fact that I sometimes forget to have water. Like मुझे एकदम से याद आता है, ओह आज मैंने पानी नहीं पिया. So this is the most weird fact I have. 11th is white clothes is something you'll find in my wardrobe, और मुझे पसंद भी white clothes बहुत ज़्यादा, more than a black. और currently I'm crushing over yellow color and all my friends know about this fact as well. 12th is my favorite vlogger is मुंबई करने के लिए obviously, किसका नहीं है. मैंने वीडियो बनाया है अभी, बहुत सारे वीडियोज में इंक्लूड भी किया है उसको, सो इज़ माई फेवरेट ब्लॉगर. 13th is रिहाना is my favorite singer. Bad girl really. 14th is I am an emotional person. मतलब कुछ भी romantic या कुछ भी ऐसा scene आएगा रोने वाला कुछ भी, तो मैं रो दूँगी. और छोटी छोटी बात पर कभी कभी हो जाता है, but it's like बहुत अरसा हो गया मैं रोई नहीं जब से. Next is I like to prove my point to someone else. अगर उसे समझ नहीं आ रहा है और मुझे लग रहा है कि मेरा, मैं जो कह रही हूँ वो बिल्कुल करेक्ट है, तो मैं आर्ग्यू करती रहूँगी अंटिल वी रीच टू अ पॉइंट. सो ये मुझे पसंद नहीं है बट आई लाइक कि मेरा ओपिनियन सामने वाला समझे. नेक्स्ट इज, सो दिस इज वन ऑफ द मेजर फैक्ट अबाउट मी. आई हैड लाइक वन ऑफ द बिगेस्ट एक्सीडेंट इन माई लाइफ विच वॉज ऑन 15th June 2015. यस, दैट्स 4 years अगो एंड ऑल्सो रिमेंबर द डेट बिकॉज it's something which is not you can just forget. There's this leg injury, my friends know this, the relatives and the people around me know about this, that I have a leg injury in like an accident on my right leg. So it's like uska nishana me bhi hai. So in my entire life maine sabse zyada school change kiye hai, matlab approximately 5 बार मैंने स्कूल चेंज किया. नेक्स्ट अप इज़ आई लव कैट्स. आई एम नॉट अ डॉग पर्सन. कैट्स का ऐसा भी नहीं कि मुझे
लाइक मेरे को कैट रखनी है, लोग बोलते हैं कैट्स नॉट, कैट इज़ नॉट गुड, सो यार मेरी मर्जी है, आई लव. आई हैव लाइक अप्रॉक्सीमेटली 10 इंस्टाग्राम अकाउंट्स, लाइक सम ऑफ देम आई जस्ट डोंट नो रियली, बट आई हैव 10 इंस्टाग्राम, मोर देन 10, सम ऑफ देम लाइक गॉट डिसेबल्ड एंड सम ऑफ देम आई एम स्टिल वर्किंग विद, आई डू माई वर्क एज वेल, सम स्टॉकिंग एंड ऑल आई ऑल्सो डू दैट एज वेल फ्रॉम दोज अकाउंट्स. नेक्स्ट अप आई एम शिपर बहार, सो ये मैंने अपने इंस्टाग्राम बायो में भी डाल रखा है, सो मैनी ऑफ यू माइट बी नो डोंट नो दिस फैक्ट और ये बात पता भी होगी कि इसका मतलब क्या होता है. तो शिपर बाय हार्ट इज़ बेसिकली जो भी मैं रोमांटिक मूवी सीरीज जो कुछ भी देखती हूँ, आई जस्ट शिप दैम. शिप दैम मतलब फॉर मी दे आर लाइक कपल गोल्स, लाइक इफ दे आर नॉट इन रियल लाइफ एज वेल, फॉर मी दोज आर द कपल्स. सो द 21st फैक्ट अबाउट मी इज़ दैट आई ऑलवेज थिंक अबाउट फूड, लाइक अगर मैं सो रही हूँ रात में तो मैं नेक्स्ट डे के बारे में सोचूंगी, मैं ब्रेकफास्ट में खाऊंगी, मैं लंच में क्या खाऊंगी, और अगर लंच में कुछ खा लिया तो सोचूंगी डिनर में खाऊंगा, डिनर में खा लिया तो लाइक दैट द साइकिल गोज ऑन. नेक्स्ट अप इज आई एम अ प्योर वेजिटेरियन, नॉट अ वेजिटेरियन, और मुझे ट्राई भी नहीं करना है ऐसा कुछ. नेक्स्ट थिंग दैट कम्स अप इज समथिंग आफ्टर लिविंग मुंबई, जस्ट गॉट टू नो कि मुझे वड़ा पाव नहीं पसंद है भाई, डाइजेस्ट करो ये फैक्ट, मुझे नहीं पसंद आता. नैन्सी बेकर इज़ माई फेवरेट नॉवल, आई इज़ टू रीड लाइक उसकी बहुत सारी चीज़ पढ़ी है मैंने, बहुत मतलब वो डिटेक्टिव है बेसिकली, तो उसकी मैंने बहुत सारी बुक्स पढ़ी है स्कूल टाइम में भी और अभी मुझे बहुत पसंद है. सो दिस इज़ अ फन फैक्ट 25th वन, आई यूज़ टू हैव अ बॉय कट व्हेन आई वाज स्मॉल, मतलब मेरे पेरेंट्स स्पेशली माई फादर डोंट वॉन्ट अस टू हैव अ लॉन्ग, इवन मी एंड माई सिस्टर बोथ यूज़ टू हैव अ बॉय कट. दिस इज़ दैट फैक्ट विच जो मुझे यहाँ आके पता चला कि दैट आई मिस माई फैमिली अलॉट, और जब मैं वहाँ जाती तो मैं ऐसा कुछ नहीं करती जिससे उनको लगे कि मैं उन्हें मिस कर, बट आई मिस दैम एवरी डैम टाइम. जब मैं यहाँ पे आई थी लास्ट टाइम जयपुर से तब भी बहुत मिस कर रही थी. आई डोंट लाइक स्टडिंग, मिस तो किसी को भी पसंद नहीं होता, पर जो बहुत इंटेलिजेंट और पढ़ने वाले बच्चे होते हैं उन लोग को तो ऑब्वियसली पसंद होगा, बट आई सीरियसली डोंट लाइक स्टडिंग और मेरा इंटरेस्ट वहाँ बिल्कुल भी नहीं है. सो द फर्स्ट टाइम एन आई एवर हैड अ क्रश वैन आई वॉज इन 5th स्टैंडर्ड, ऑब्वियसली दैट वॉज अ बॉय ओनली. सो द फर्स्ट अवर सॉन्ग आई रियलाइज कि मेरा फेवरेट हो सकता है ये सॉन्ग, वो था तेरा होने लगा हूँ, आई जस्ट लव दैट सॉन्ग, और आज ही मैं वो गाना सुन रही थी. ऑल्सो आई लव रेट्रो म्यूजिक अलॉट, मतलब मेरी प्ले लिस्ट में रेट्रो म्यूजिक, बॉलीवुड, हॉलीवुड सारे एक साथ मिल जाएंगे तुम लोग को. मतलब मैं रैंडम सॉन्ग चला दूंगी, शफल प्लेबैक कर दूंगी और उसमें जो गाना बजेगा दैट्स माय फेवरेट. आई लव स्पाइसी फूड विच इज एब्सोल्युटली आई एम नॉट गेटिंग इन मुंबई, क्योंकि मुंबई में मीठा मीठा मिल रहा है मुझे हर जगह, जहाँ गुजराती फूड है, वेदर दैट इज साउथ इंडियन, एवरीथिंग इज सो शुगरी, आई डोंट लाइक इट दैट मच, और फिर मेरा टेस्ट भी उस हिसाब से जा रहा है, मुझे घर में बनाना पड़ता है कुछ स्पाइसी. आई ऑल्सो हैव अ हैबिट ऑफ राइटिंग डायरी सिंस आई थिंक आई वॉज इन 12th क्लास, और फिर 12th क्लास के बाद कॉलेज में भी लिखा था, फिर बीच में वाइल डूइंग माई मास्टर्स एक साल मैंने छोड़ दिया और अब मैं वापस ऑन द ट्रैक आ गई हूँ. सो डायरी में बेसिकली मैं अपने डे रूटीन लिखती हूँ, कुछ भी ऐसा कुछ हुआ होता है, मतलब कुछ स्पेशल, या आई फील लाइक कि दिस फीलिंग्स शुड बी शेयर टू समवन, तो मेरी डायरी मेरे साथ होती है इस टाइम. ऑल्सो आई लव टॉकिंग टू माई सेल्फ, मतलब मैं मन में ही कुछ ना कुछ बात करती रहूँगी या मैं बैठे बैठे कुछ भी बोलती रहूँगी, और लोगों ने ये चीज़ नोटिस भी करी है कई बार. सो रोमांटिक मूवीज़ आर ऑल्सो माई जॉनर, मुझे पसंद है, बहुत पसंद है रोमांटिक मूवीज़, सीरीज, एवरीथिंग, हॉलीवुड, बॉलीवुड, एनी अदर लैंग्वेज, एनीथिंग. इफ आई गेट इंग्लिश सब टाइटल्स एज वेल आई कैन वॉच इट लाइक राइट नाउ इफ आई गेट वन. ऑल्सो आई डोंट लाइक ड्रेसिंग अप, आई जस्ट वॉन्ट टू बी लाइक क्लासिक वन, मतलब मैं को कुछ भी प्लेन सिंपल दे दो तुम, मैं पहन के चली जाऊंगी बस. सो व्हेन आई वाज लिटिल आई यूज्ड टू लव दिस नेम कॉल्ड अंजलि, और मुझे अपना नेम बदलना था लिटरली टू दैट नेम, पर एज आई ग्रू ओल्ड लाइक अभी जब मैं बड़ी हुई तो मुझे रियलाइज हुआ कि नहीं, माई नेम इज गुड इनफ टू हैव वन लाइक बेटर देन एन अंजलि. सो आई हैव 4 close friends एंड उनके अलावा और भी फ्रेंड्स ऑब्वियसली, पर जो मेरे सबसे पुराने दोस्त हैं मेरे स्कूल में थे, दे इज लाइक मोस्ट क्लोजेस्ट फ्रेंड्स टू मी, लाइक दोज 4 ones ओनली. आई लव स्ट्रीट शॉपिंग सिंस मैं मुंबई आई हूँ, मुझे बहुत अच्छी लग रही है, मतलब मैं जब भी सोने जा रही हूँ तो ऑलवेज थिंक अबाउट कॉन्टेंट, नेक्स्ट वीडियो में किस बारे में पोस्ट करने वाली हूँ, और इग्नोर द बैकग्राउंड वॉइस, बहुत देर से हो रही है, पता नहीं कौन.
मतलब हाफ ऑफ द टाइम अगर मैं फ्री भी बैठी तो मेरे दिमाग में ये चीज़ आती रही कि मैंने नेक्स्ट कंटेंट क्या होगा, और ये जो मैं आज पोस्ट करूँ ये मैंने आज क्या सोच के आज क्या अच्छी तरह, क्योंकि मेरे को नहीं समझ आ रहा था, मेरे पास कोई ब्लॉगिंग आइडिया नहीं था, मेरे पास कोई अदर आइडिया नहीं था, तो आई थॉट क्यों ना ये वाला वीडियो शूट करें. सो द नेक्स्ट थिंग दैट कम इज आई एम द मोस्ट क्वाइट पर्सन, और ये हर किसी को पता है और लोगों को शिकायत रहती है, और मैं इस चीज़ का कुछ नहीं कर सकती, मैं अपने आप को चेंज करूँ, मैं ऐसी ही हूँ. आई लव वेयरिंग लूज क्लोथ्स, मतलब मुझे बॉयज कलेक्शन के भी अगर कोई क्लोथ्स दे देना, मतलब रिसेंटली मैंने खरीदे भी थे दो फ्रॉम द बॉयज कलेक्शन ओनली, और मुझे बहुत पसंद है, दे आर लाइक ब्लैक एंड वाइट. आई डू लव स्ट्रीट फूड ऑल्सो ऑफ मुंबई ऑफ जयपुर, मतलब स्पेशली मुझे पताशी बहुत ज़्यादा पसंद है. नेक्स्ट इज करेंटली आई एम ऑल्सो सफरिंग फ्रॉम अ थिंग विच इज आई कॉल्ड हेयर फॉल, बुरी तरह से मेरे पीछे पड़ा हुआ है, अभी तक जा नहीं रहा है. आई लव भिंडी वे टू मच सिंस मैं छोटी थी, सिंस आई वॉज लाइक इन थर्ड फोर्थ नहीं, उससे भी छोटी थी मैं, जब लाइक नर्सरी प्रेप में, मुझे भिंडी तब से बहुत ज़्यादा पसंद है और अभी तक पसंद है, पर मैं वैसी वाली भिंडी नहीं बना पाती जैसे मेरी मम्मी बनाती. आई नो टू हेयर स्टाइल्स टू मेक वन इज लाइक वाटरफॉल, आई द वन आई थिंक इट्स कॉल्ड फ्रेंच वन, आई डोंट नो द नेम ऑफ रो ब्रेड, या आई नो द नेम, आई नो द नेम. सो द टू हेयर स्टाइल्स आई नो आउट ऑफ ऑल द वंस विच इज अवेलेबल ऑन द इंटरनेट आर द मोस्ट ईजिएस्ट. आई लव बोथ माउंटेन्स एंड बीचेस, एंड सो माई करंट फेवरेट सॉन्ग इज मोर देन वर्ड्स फ्रॉम एक्सट्रीम, दिस इज ऑल्सो रेट्रो म्यूजिक. आई लव मेकिंग पोनी पर फॉर द वीडियोज ओनली, आई लाइक मेरे को मतलब कंफर्टेबल रहना बहुत ज़्यादा पसंद है, आई लव बीइंग कंफर्टेबल लाइक इन माय ओन क्लोथ्स, नॉट विद द सिचुएशन बट विद द क्लोथ्स आई एम सेइंग. आई डू हैव अ कलरफुल कलेक्शन ऑफ अ जीन्स बट आई एम नॉट हैविंग द वाइट वन विच इज आई एम करेंटली. Yeah, that's it for the today's video. I hope you guys like this video. Make sure to hit the subscribe button and comment it down what you love about this video or didn't like about this video. Make sure to share it as much as you can, and at last just subscribe. That makes me the most happiest person. So yeah, bye bye.